तो गाइस हिमाचल में हमारी जर्नी का एक और दिन, और सॉरी यार थोड़ा वीडियो लेट हो गई। तो आज हम लोग डलहौजी गए थे और ये है एक वैली साइड व्यू और एकदम परफेक्ट व्यू है यार। ये देखो कितना सुंदर लग रहा है, दूर दूर तक नज़ारे। और ये हम लोग पंचकुला वाटरफॉल करके एक जगह थी, वहाँ पे गए थे। एकदम कम वाटरफॉल की एकदम सीजन नहीं था ना। और ये व्यू ऐसे ही एक कबूतर का मैंने ले लिया मज़े मज़े में। और फिर हम लोग गए थे सुभाष बावली, कहते हैं यहाँ सुभाष चंद्र बोस जी ने पानी पिया था कभी रुक के अपने सफ़र के दौरान। और फिर हम लोग वहाँ होटल में रुके। मिलते हैं अगले दिन, बाय।